तो दोस्तों देखो, बंदर इस रिक्शे को कैसे उड़ा रहा है और वहीं पर ये आदमी अपनी प्रेग्नेंट बीवी को गाड़ी से ले जा रहा है। अचानक से बीवी लुढ़क जाती है। तभी आदमी देखता है कि बीवी तो लुढ़क गई है। गाड़ी से उतरता है और देखता है कि उसकी बीवी एक पेड़ से टकरा गई है, जिसके बगल में एक तंबुआ तना था जिसमें से दो गुंडे निकलते हैं। वह आदमी अपनी बीवी को बचाने के लिए भागता है और अपनी बीवी को गोदी में उठाकर भाग जाता है। तभी वहां पर गुंडे उसका पीछा करते हुए आ जाते हैं। आदमी अपनी बीवी को एक रंग वाले ठेले के पास लेकर पहुंचता है और यह आदमी वहां पर बैठे एक कलुआ और उसकी गर्लफ्रेंड के ऊपर एक के बाद एक रंग डाल देता है। रंग पड़ने की वजह से दोनों भूत बन जाते हैं। आदमी उस रिक्शे में अपनी बीवी को लिटा देता है और वहां से जाने लगता है। अगला पार्ट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।